एवरीवन, गुड मॉर्निंग। आज है दिन बुधवार और आज के व्लॉग की स्टार्टिंग में कर रही हूँ 11 बजे से। तो सबसे पहले आप मुझे बताइए, आप सब कैसे हैं? ठंड को एंजॉय कर रहे होंगे। और रेन हो रही है हमारे यहाँ तो 3 दिन से, आज तीसरा दिन है और मतलब कॉन्टिन्यूसली चल ही रही है और आ भी रही है हल्की हल्की, बिल्कुल बूंदाबांदी सी जैसे होती है ना, अभी दिखाऊंगी मैं आपको। और चल रही है पर कंटिन्यू, रुकी नहीं है, बिल्कुल भी रुकती है 5-10 मिनट के लिए फिर शुरू हो जाती है। और उसके कारण ना ठंड बहुत हो गई है दोबारा से। धूप निकल रही थी ना तो गरम गरम से दिन आ गए थे, गर्मी लगती थी कंबल में वो रजाई में भी। अब तो ठंड हो गई है दोबारा से। और मैंने सुबह उठ के आज ब्रेकफास्ट, नहाया धोया, पूजा की, उसके बाद ब्रेकफास्ट वगैरह का काम फिनिश करके किचन को आज मैंने क्लीन कर दिया नीचे से भी। कल नहीं हो पाया था, आज कर दिया क्लीन अच्छे से, सारी किचन क्लीन हो गई। और अब उसके बाद सारे घर की है। सोफे के कपड़े डाल दिए, उतार दिए हैं धोने के लिए। दूसरे हैं वो रखे हुए हैं जगाधरी, वो मुझे मिले ही नहीं थे उस दिन मम्मी के घर। मम्मी रेस्ट कर रही थी तो मैंने सोचा कि चलो बाद में ही ले आऊँगी। और बेडशीट्स वगैरह भी चेंज कर दिए। और मैं आपको दिखाती हूँ आज अपने घर की कि मैंने क्या किया है। जो ये बाहर का है ना मेन रूम हमारा, जो लॉबी और जो ड्राइंग रूम होता है, इसमें मैंने ये तख्त रखा हुआ है यहाँ पर और एक सोफ़ा यहाँ रखा हुआ है। इसको मैं सोफ़े को उधर लगाऊंगी यहाँ। और पीहू बैठी हुई है देखिए बिना नहाए धोए अब तक, अभी नहलाऊंगी इसको मैं। एक सोफ़ा मैंने अपने रूम में रख दिया है, ये देखिए अंधेरा हो रखा है, लाइट जगा के दिखाती हूँ। ये देखिए बेड शीट चेंज की है। यहाँ पर ना पीहू ने गिरा दिया था कुछ, तो मैंने इसको रखा हुआ है ऐसे, अभी क्लीन कर दिया था। मैं क्या ड्रायर से ना लाइट आती है तो सुखा दूंगी। एक सोफ़ा ये रख दिया है मैंने इधर, विंडो के पास उस साइड नहीं रखा है क्योंकि ना बारिश वगैरह की वजह से। और एक सोफ़ा रख दिया है हमने पीहू के रूम में, वो भी अभी दिखाती हूँ आपको। पीहू का रूम ये देखिए, एक सोफ़ा यहाँ रख दिया और टेडी बियर्स उसके रूम में भर दिए हैं सारे। एक ये चारपाई एक्स्ट्रा पड़ी हुई है यहाँ पर। वो चेयर्स हैं वो तो चलो जहाँ यूज़ होता है चेयर्स का वहीं हम लेके चले जाते हैं। और ये देखिए मेरी किचन, ये भी क्लीन हो गई है आज। मैंने नीचे से ये सारे जो डब्बे वगैरह हैं ना, ये सारे मैंने डब्बे क्लीन किए हैं आज। और बिना फ्रिज के ना किचन को सेट करना ना थोड़ी सी प्रॉब्लम लगती है। और वो कपड़े रखे हुए टब में जो मैं हाथ से धोऊंगी, और जो मशीन से धोने वाले कपड़े हैं वो मैंने भेज दिए हैं उधर जिठानी की तरफ। जब भी लाइट आएगी वहाँ जाके मैं धो दूँगी। और वो उधर मेरा मंदिर है। और ये एक चारपाई पड़ी हुई है, इस पर हमारे बैग्स वगैरह रखे हैं। इसको मैंने सोचा कि चारपाई को ऐसे ही रख के रखूँगी, जब भी हमारा आना हुआ करेगा यहाँ पर जो कपड़े वगैरह लेके आएंगी चारपाई पे रख लिया करेंगे, क्योंकि अलमारी में सेट करके प्रॉब्लम हो जाएगी। अलमारी में सेट कर देंगे तो वो यहाँ रह जाएंगे और फिर मैं सेटिंग करने में रह जाऊँगी अलमारी की। और बस अब मेरा रहता है घर की क्लीनिंग, मतलब कि झाड़ू और पोछा लगाना रहता है। अब मैं लगा रही हूँ झाड़ू, इसके बाद लगाऊंगी पोछा। चलिए काम कर लेते हैं, फिर अब स्टार्ट कर लेते हैं काम थोड़ा सा। झाड़ू पोछे का काम निपटाने के बाद मैं आ गई थी कपड़े धोने के लिए। और यहाँ पर ना पीहू लेकर आई थी फ़ोन कि मम्मा आप रिकॉर्डिंग नहीं करोगे, मैंने तो छोड़ दी थी। पर उसको याद आ गई तो मैंने कहा चल फिर ले यार शूट कर ले तू ही। तो फिर वो आके उसने ही रिकॉर्डिंग की थी यहाँ पर। और बारिश रुक चुकी थी जब वो रिकॉर्डिंग कर रही थी वैसे। और हल्की हल्की बारिश तो चल ही रही थी पूरा दिन। और मैंने इनको ना धो के रख दिया था। सारे कपड़े मम्मा ने अभी धो लिए थे और जब लाइट आएगी जब मम्मा इनको सुखा लेंगी। हेलो, अभी 2 बज चुके हैं और ना हमने अपने कान्हा जी का भोग लगाया है अभी अभी बनाना का। और हस्बैंड गए हुए हैं यहीं पास में ही।
और मतलब मंदिर में ना कोई प्रोग्राम वगैरह है, कथा का समापन है, वहाँ पर भंडारा वगैरह है, तो वो वहीं पर ही है। वो दोपहर का खाना भी वहीं खाएंगे। और मैं और पीहू हैं। जिद चढ़ी थी कि मैं खुद चोटी करूँगी आज, और हो नहीं रही है। मैंने 2 बार बोला इसको लामा कर दूँ, कहती नहीं मैं खुद करूँगी। अब देखो अब आ गई है। और अभी बस मैं चाय पीऊँगी, चाय रखी हुई है बनने के लिए। चाय पीने के बाद ये देखिए मैं भी ना बिना उसके बैठी हूँ, शूज सॉक्स के। बस अपना पैर गीले हैं, कपड़े धो के आई हूँ अभी, मुँह हाथ धो के। और फिर कपड़े चेंज नहीं किए, मन नहीं कर रहा बिल्कुल भी ना, इतनी ठंड लग रही है। बस अब स्वेटर चेंज कर लिया, स्वेटर दूसरी पहन लेती हूँ। और पैर गीले हैं तो सॉक्स नहीं पहननी, बस अब पैरों को सुखा के अच्छे से मॉइस्चराइज़र लगा के सॉक्स शूज़ पहन के हम चलते हैं अपनी फैमिली में। यहाँ पर कर रही हूँ मैं पीहू की कॉम। इसने अपने अपने हेयर स्टाइल बनाकर देख लिए थे, इससे बाल सेट नहीं हुए थे। फिर ये ले आई थी थका हार के मेरे पास ही कि मम्मी मेरी चोटी लगा दो, तो मैं बना रही थी इसकी चोटी। और इस बीच ही लाइट आ गई थी, तो मैं कपड़े लेकर पहुँच गई थी सुखाने के लिए। मैंने बाल्टी में भर के रख दिए थे कपड़े कि लाइट आएगी तो सुखा लूँगी। मेरी वॉशिंग मशीन मैंने आपको पहले भी बताया था कि जगाधरी में ही चली गई थी, और यहाँ के लिए लेनी है, लेकिन थोड़ी देर बाद वो ये कि अपना बजट वगैरह देख के तभी लेंगे। या तो वहाँ रख लेंगे न्यू, या फिर यहाँ ले लेंगे, वो बाद में ही डिसाइड करेंगे। तो अभी तो खैर जेठानियों के पास है मशीन, तो काम चल जाता है। और ये ना मेरा ही रूम था जिसमें कर्टेन लगा हुआ है, और ये स्टोर रूम था, और ये यहाँ पर है थी मेरी किचन। अभी जाने के पास है, पहले मैं यहीं रहती थी। तो अभी ये थोड़े दिन पहले ही मेरा घर उधर अलग से बना है। पहले जब एक साथ रहते थे तो बहुत मन लगता था। अब वैसे मन तो अब भी लगता है, पर लेकिन अब वहाँ से ना आना पड़ता है घूम के, तो थोड़ा दूर पड़ जाता है। पहले तो बिल्कुल पास में ही रहते थे सारे, बिल्कुल साथ साथ ही, लगता ही नहीं था कि अलग अलग रूम भी हैं, सारे एक साथ ही बैठे रहते थे। और मैं तो अब भी वैसे काम निपटा के जल्दी जल्दी वहीं पर ही जाके बैठ जाती हूँ। और यहाँ पर मैं कपड़े लेके जा रही थी, पीहू को मैंने अम्ब्रेला दे दी थी क्योंकि बारिश शुरू हो गई थी। तो पीहू आगे आगे भागी जा रही है अम्ब्रेला लेके, क्योंकि उसे पता था मम्मी भीग रही है बारिश में। तो वो कोशिश कर रही थी कि जल्दी जल्दी आगे निकल जाए मम्मी, मतलब मम्मी के आगे ना अड़ूं। और ऊपर आके ना हमने पहले तो एक तार एक्स्ट्रा बांधी थी, क्योंकि मेरे को अभी चादरें भी वॉश करनी थी, और वो भी सुखा के यहीं पर ही डालनी थी ऊपर। तो एक तार एक्स्ट्रा बांधी मैंने सबसे पहले तो आते ही, और उसके बाद मैंने जो कपड़े पहले से कल के पड़े हुए थे ऊपर, उनको पीहू को तय करके दे दिया था। पीहू थोड़ी बहुत हेल्प कर देती है, वो नीचे रखाई थी कपड़े, और उसके बाद मैंने यहाँ पर कपड़ों को फैला दिया था। बारिश में ना बस प्रॉब्लम यही हो जाती है कि कपड़े नहीं सूखते हैं। परसों वाले कपड़े भी मुश्किल से सूखे थे, जो कल वाले कपड़े थे वो भी आज गीले गीले ही थे, लेकिन मैं उनको ना नीचे भिजवा दिया था पीहू के हाथ, और नीचे फैला दिया था। और उनको प्रेस अभी मैंने आज नहीं किया है, उनको कल प्रेस करूँगी मैं। और इसके बाद ना हमने यहीं पर ही ऊपर ही तसले में ना, हम तो तसला बोलते हैं, आप लोग पता नहीं क्या बोलते होंगे, हमने उसमें ना आग सुलगा ली थी। ये देखिए यहाँ पर, ये उपले से और लकड़ी से मुझे ऐसे जलानी नहीं आती है, लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत तो सीख ही ली है मैंने। और यहाँ पर हम सेक रहे थे बैठे हुए, मैं और पीहू। हम यहाँ हाथ को गर्म कर रहे हैं। और यहीं पर ही पड़े हुए हैं मेरे कपड़े। इसके बाद मैंने बेडशीट वॉश की थी, क्योंकि लाइट ना बीच में कट मारती रहती है, आती जाती रहती है। हेलो, गुड इवनिंग एवरीवन। कपड़े धोने के बाद ना बस हालत ख़राब हो गई मेरी ना। ये स्वेटर गिल्ली हो गई थी, इसको तो खैर मैंने उतार दिया। जो नीचे सूट डाला हुआ था ना वो भी सारा भीग गया था, और ये कैप भी गिल्ली हो गई थी। फिर आप सोचोगे अपने गिल्ले कपड़े पहनने कैसे हैं। लाइट आई हुई थी, वैसे बीच में लाइट भी चली गई थी, पर फिर बाय गॉड ग्रेस लाइट आ गई। और ना मैंने ना सारी चीज़ों पे ड्रायर मार लिया, अपने सूट पे भी और स्वेटर पे भी। और ना ड्रायर का बड़ा फ़ायदा है, मुझे आज पता लगा है। अब तक तो मैं सोचती थी कि उससे हम बाल ही सुखा सकते हैं, लेकिन नहीं, उसका तो बहुत यूज़ है। आज तो मैंने उसका यूज़ कर ही लिया, सारे अपने कपड़े सुखा लिए, बिल्कुल सूखे हो गए हैं, और उससे ना फ़ायदा हो जाता है बहुत ज़्यादा। और जी बाल भी गिले हो गए थे मेरे तो बारिश में, कपड़े निकालते निकालते ना। हाँ, जो कपड़े मैंने पहले हाथ से धो लिए थे वो तो नॉर्मली धुल गए थे, लेकिन जो बाद में मैंने मशीन में धोए हैं ना उधर जाके जेठानी के घर, वो चादरें वगैरह, उनको धोते हुए, उनको पानी में से निकालते हुए, वो ओपन में हो गया ना उस साइड। हमारा इधर बंद में ही है, मतलब धुल जाता है बिना बारिश में भीगे, उधर तो भीगना ही पड़ता है बारिश में। पीहू क्या खाएगी रात को? मैं रात को खाऊंगा, जो पीहू कहेगी वही बनाएंगे। चलो आज हम, इसको मत खा, इसको खाना है क्या? ले ले, नहीं। क्या खाना है? जल्दी बोलो, जल्दी
मैगी तो बिल्कुल नहीं मिलेगी, कल खाई थी, बस रिजेक्ट हो गया अब तो। पीने के बाद निकल गए थे हम उधर ही जिठानी और के घर, मतलब जिठानियाँ तो है ही नहीं, दोनों जिठानियाँ अपने मायके गई हुई हैं, बाकी तो दो बड़े वाली जिठानी हैं वो यहीं पर ही हैं। चंगा बाल सकाने रही थी हैं, ये तो वो है क्या था बाल लाइट भागी एक करी आवते बाल सकाना थाली धो ले तो कितना ले रहा देख। हाँ तो फ्लैश लाइट ऑन। अरे तेरे वो बोल दिया बैठी अब आई सोनी सी कर लो जो कर रहे थे हमको इतनी जल्दी। पर खोपड़ा नहीं कर दिया चल दियो ए ना यार जब ये थोड़ा से बड़ा ना ये टप्पा करने सोचेंगे लौंडा है आई पापा। चल रही थी इन सब की मस्ती। ये बैठी है मेरी मदर इन लॉ। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा आज का व्लॉग अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू आई हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। खुश रहिए, मिलते हैं आपसे अपने अगले व्लॉग्स में। टेक केयर।